अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी आप सब। आज मैं आई हुई हूँ अपनी खाला के घर। खाला ने हमारी दावत की हुई थी और आप भी आई हुई थी, तो बहुत बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है यहाँ पे आके, क्योंकि खूब इंजॉय कर रहे हैं बड़े अरसे के बाद। तकरीबन 3-4 साल बाद हम खाला के घर आए हैं। ये मेरी मम्मा की कज़न है। अच्छा जी, यहाँ पे मैं इस तरह से ये डिश उठाई है क्योंकि ऊपर से ऑयल थी। कोई ये ना कहे कि आपको डिश उठानी नहीं आती। ठीक है ना। खाला ने सालन में बनाया हुआ है जी शलजम गोश्त, और ये सलाद है, ये चिकन वाले जो है वो कबाब है, रायता है, और मैं कहती हूँ कि कबाब बनाए हुए हैं मेरी खाला ने। सब तारीफ कर रहे हैं। बेगम को डरते हो, साइड हो गए हो। यार शुगर लगा रही, पाशी अंकल थोड़ा शुगर लगाते हैं हमारे साथ। पाशी अंकल का शुगर बंदा किसी को बता भी नहीं सकता। खाला के घर से खाना खाया है, अब खाला के घर से हम आ चुके हुए हैं और यहाँ सीधा हम DH एंजॉय करने के लिए आए हैं। खाली खाली सड़कें हैं, खूब ठंड है और इस ठंड में बहुत बहुत एंजॉय कर रहे हैं हम लोग। ये देखिए जी, फुल लॉन्ग ड्राइव पर हम निकले हुए हैं इस वक्त। हर शहर